दोस्तों वर्ल्ड कप फाइनल में होगा शानदार एयर शो। जी हाँ दोस्तों, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में इसकी जोरदार तैयारियां चल रही हैं। वर्ल्ड कप का फाइनल मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा और दुनिया के इस सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल मैच की तैयारियां काफ़ी शानदार तरीके से चल रही हैं। फाइनल मैच का आयोजन रविवार 19 नवंबर को किया जाएगा और उस मैच के लिए एक खास एयर शो की तैयारी की जा रही है। भारत में आयोजित इस वर्ल्ड कप के फाइनल मैच को यादगार बनाने के लिए 4 जेट विमान मैदान के ऊपर एयर शो करने वाले हैं और नरेंद्र मोदी स्टेडियम के ऊपर 4 जेट विमान को एयर शो का अभ्यास करते हुए भी देखा गया था। क्या लगता है एयर शो कैसा होने वाला है? कमेंट बताइएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।